जंगल में रहने वाली एक छोटी चिड़िया भयंकर गर्मी से परेशान थी। धूप इतनी तेज थी कि पत्ते भी गर्म होने लगे थे। चिड़िया उड़ता उड़ता थक गई और सोचने लगी, कुछ ऐसा क्या करूं कि मुझे और बाकी जानवरों को थोड़ी ठंडक मिले। तभी उसके दिमाग में एक अनोखा विचार आया। वह पास के पहाड़ों की बर्फीली चोटी की ओर उड़ गई। वहां से उसने अपनी छोटी सी टोकरियां बर्फ से भरी। वापस आकर उसने बर्फ जंगल के बीच रख दी। ठंडी हवा चलने लगी। सभी जानवर खुश हो गए और चिड़िया का धन्यवाद करने लगे।